अस्सलाम वालेकुम टू माय यूट्यूब चैनल। नाजरीन, आज ये एक मोबाइल जो कि नोकिया 1175 है, जिसका चार्जिंग पोर्ट काम नहीं कर रहे हैं, उसको चेंज कैसे करना है ये मैं आपको इस वीडियो में बताता हूँ। ये देखिए, इसका ये चार्जिंग पोर्ट ये काम नहीं कर रहे। इसकी बैटरी लगा कर हम चेक करते हैं, ये ऑन होता है नहीं होता। पहले ये मोबाइल ऑन हो रहा है, लेकिन ये चार्जिंग ये देख, ये चार्जिंग बिल्कुल नहीं कर रहा है। तो हम आपको बताएंगे कि इसका पोर्ट ख़राब है या कोई और मसला। तो चले देखते हैं। बैटरी रिमूव करो, इसका स्क्रू तो पैसे खोला हुआ है मैंने, इसको डायरेक्ट निकालते हैं। रिमूव किया, ये देखें नाज़रीन, ये पोर्ट यहाँ से निकले हुए हैं। ये देख, इसके कारण ये काम नहीं कर रहे थे। चार्जिंग काम नहीं। अब हम इसको एलसीडी को बाहर निकालते हैं। ये देख, अब इसको हम इसका इस्तेमाल करते हैं। हीट गन की मदद से इसको रिमूव करते हैं। मतलब काम करते वक्त एलसीडी को जो है ना, यहाँ से टैब या कोई रेबड़ के ज़रिए इसको यहाँ पे प्रेस करके रखें, वरना ये हमारा काम करते समय आगे पीछे हो गई, यहाँ स्टिप टूट सकते हैं। तो लिहाजा इस काम के लिए आप बिल्कुल ये ख्याल रखें, कहीं ये जो है ना स्ट्रिप या एलसीडी टूट ना जाए। तो यहाँ पे एक सोल्यूशन टैब या कोई आपके पास रेबड़ है तो रेबड़ से बांध लीजिए। हम दूसरा नया जैक जो है ना, ये नया जैक मैंने लिए ये, अब इसको हम काविये की मदद से ही लगा देंगे। पहले आप इसको बिल्कुल प्रेस कर दीजिए जैसे। अब हाथ रखें, काविये इस साइड पे लाके ये पहले एक साइड लगा दीजिए। ये हो गया, ये प्रेस हो गया। इसके बाद आपने क्या करना है, इस साइड पे आ जाए, यहाँ से हमने दबाए रखना है हल्का सा। ये देखिए, फिर पलट दीजिए। इसके नीचे कुछ ऐसे चीज़ का इस्तेमाल कीजिए, दबा के रखिए टीजर की मदद से।
इसमें थोड़ा पेस्ट लगा दीजिए। इसके बाद आप पॉइंट को जो है ना छोड़ कीजिए। ये इसके बाद इसको बिल्कुल क्लीन करें ब्रश की मदद से। ये हमारा चार्जिंग पोर्ट लग गया। अब हम चेक करते हैं। पहले हम बैटरी लगा के चेक करते हैं। ये सही हुआ कि ये बिल्कुल ओके हो गया। ये देखिए, ये देखिए। फिर हम इसको एक दफ़ा ऑन करके चेक करते हैं। ये देखें नाज़रीन, ये बिल्कुल ओके हो गया। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और मज़ीद अच्छा अच्छा वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।